شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم وأهل بيته الأطيبين الأنجبين الأطهرين المعصومين المظلومين لا سيما على بقية الله في الأرضين بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن بيانه وقوله الحق: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. مہیش کے اس گیارہویں جلسے میں آپ کی خدمت میں جوانی کی رکاوٹ اور اس کے سد باب کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. حق کے مقابلے میں، حکمت کے مقابلے میں، جوانی کے مقابلے میں ہمیشہ سرگرمی لائی جاتی ہے، باطل سرگرمی، باطل مشغولیت، کاذب مشغولیت. بزی رہتا ہے انسان، لیکن وہ بزی انسان جھوٹ میں بزی رہتا ہے. اسے پوچھا جائے اس نے اس بزی لائف میں اس نے کیا کیا، اس مشغولیت کا اسے نتیجہ کیا ملا؟ کچھ نہیں. جو باطل سرگرمی میں رہتا ہے، اس کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ جاہل ہے، وہ بغیر علم ساری باطل حرکتیں کرتا ہے. پیغمبر اکرم دین لے کر آئے تو اس کے مقابلے میں دنیا کے جاہل، نادان، بے خرد افراد نے سرگرمی ایجاد کی. دیکھیے آیت کا شان نزول آپ دیکھیں تو آپ کو خود محسوس ہوگا، اور یہ بات آپ کے لیے واضح رہنی چاہیے کہ آیت شریفہ شان نزول میں محدود نہیں رہتی ہے. آیت شریفہ ایک کلی بات بیان کرتی جو ہر زمانے میں قابل تطبیق ہوتی ہے. پیغمبر اکرم کو حق کے مقابلے میں مختلف باطل طاقتوں کا سامنا، پیغمبر اکرم کو اذیت پہنچائی گئی، مجنون کہا گیا، تہمت لگائی گئی، طرح طرح سے پریشان کیا گیا. اس میں ایک چیز جو ایجاد کی گئی وہ باطل سرگرمی. اس لیے کہ حکمت کے مقابلے میں حکمت نہیں آ سکتی ہے. اگر کوئی آ کے بیٹھ کے بات کرے، حکمت کے ساتھ گفتگو کرے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. بیٹھ کے بات کرے حکمت نہ، حکمت کے مقابلے میں سرگرمی رہتی ہے، حکمت کے مقابلے میں مشغولیت، وہی باطل و کاذب مشغولیت رہتی ہے. دیکھیے پیغمبر اکرم کے مقابلے میں سرگرمی ایجاد کی. کون ہے؟ تاجر ہے، بہت بڑا تاجر ہے. نصر ابن حارث کلدہ نامی تاجر ہے جو مختلف جگہوں کا تجارتی سفر کرتا ہے، وہ ایران بھی سفر کرتا ہے، اور وہاں سے اسفندیار کی داستان لے کے آتا ہے، کہانی لے جاتا ہے، اور اس کے بعد آگے کہتا ہے اے لوگو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم
तुमको आदो समूद की कहानी सुनाते हैं, आओ मैं तुमको इस फंदियार की कहानी सुनाता हूं, आओ मैं तुमको रुस्तम सोहराब की कहानियां सुनाता हूं, कोई फर्क नहीं। मजाक उड़ाता है पैगंबर अकरम का कि इसमें कुछ भी नहीं है। आप देखें कुरान की तारीखी इबरत आमोज सबक आमोज कहानियों के मुकाबले में, किस्सों के मुकाबले में बातिल किस्से लेके आता है, बेहुदा किस्से लेके आता है, सरगर्मी ईजाद करने के लिए आता है ताकि हक के रास्ते से हटा सके। एक दूसरी रवायत में है कि एक शख्स था जिसने कनीज खरीदी थी, उस कनीज को रोजो शब रात दिन गाने सुनाया करता था, उसके लिए यह आयत नाज़िल हुई। आप देखें हिकमत जो मुफ्त में मिल रही है उसको ठुकरा रहा है और खरीद के जहमत करके झूठी कहानियां लेके आ रहा है। यह फकत उस दौर के लिए नहीं है, ये लहवुल हदीस के मिसदाक मुतअद्दिद हैं। इस लहवुल हदीस के मिसदाक की बहुत सारी चीजें हैं। गाना बजाना, ये रोमानी नावेल, ये इश्किया दास्ताने, ये बेजा अपने हवस को मिटाने का नाम इश्क रख देना, अपनी हवस का शिकार करने का नाम इश्क रख देना, ये सारी चीजें कि आप उठाकर देखिए, दास्तान उठाकर देखिए, आपको पता चलेगा कि ये जितने केसेस हो रहे हैं बच्चियों के साथ, 8 साल की बच्ची, 9 साल की बच्ची, 10 साल की बच्ची, छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो केस हो रहे हैं, ये सब उन्हीं कजाई फिल्मों का असर है कि जो इस किस्म की बनाई जाती है समाज मुआशरे बातिल वक्त की को बर्बाद करने वाली, वो वही हिकमत के मुकाबले में। लेकिन जवान वो है जो इस सरगर्मी से मुकाबला करता है और ऐसा मुकाबला करता है कि बातिल के नरगे में अपने इरादे की तकवियत का लोहा मनवा लेता है। अब देखिए उम्मुल मोमिनीन जनाबे खदीजा ताहिरा की वफात की रात, यानी खदीजा ताहिरा जवानी की बेहतरीन मिसदाक, जवान कैसा होना चाहिए खदीजा ताहिरा से देखिए। ये तो शाखसाना है जो 40 साल की थी और 3 शादियां पहले कर चुकी थी, ये सब दुश्मनों की साजिश है और बिल फर्ज माने लेते हैं 40 साल की थी, मगर सिन की जवानी कोई जवानी है, वो आगे खत्म हो जाती है। मुसलसल तो इसी पर बात हो रही है कि असाबे कहफ 70 साल के थे, उनमें सबसे छोटा 70 साल का था लेकिन कुरान उन्हें जवान कहता है। करबला में इमाम हुसैन के असाब में हबीब और मुस्लिम ने औसजा अलैहिस सलाम जो ऐसे बूढ़े थे, इमाम हुसैन कह रहे हैं कि ये सब के सब जवान थे, मगर सिन की जवानी ईमान की जवानी होती है। वो 28 साल की जनाब लूत की बीवी, उसे कुरान अजूदा कह रहा है, मगर सिन की भी जनाब खदीजा 40 साल की नहीं थी। मुहाक्किकीन की किताब बाकायदा मौजूद है, आप देख लें, आपको पता चल जाएगा। और यही वजह है जब खदीजा की जवानी पर एक खातून तनाजन हुई, जब भी कोई बात आती जनाबे खदीजा को याद करते पैगंबर अकरम, जब भी कोई तस्करा होता सखावत का पैगंबर अकरम जनाबे खदीजा को याद करते, जब भी कोई जमाना आता चाय का, कोई खाना आता पैगंबर अकरम के पास अच्छा दस्तरखान पर से उठा के जनाबे खदीजा की सहेलियों को भिजवाया करते। एक औरत ने कहा, एक खातून ने कहा, अरे अल्लाह रखे, अल्लाह ने आपको जवान जवान बीवियां दी हैं, इस बूढ़ी पोपली का क्या तस्करा करते हैं। हम देखे खदीजा ताहिरा की तौहीन पैगंबर अकरम को नहीं बर्दाश्त, उम्मुल मोमिनीन है खदीजा,
जैसे ही ये जुमला का ए अल्लाह रखे, आपको तो अल्लाह ने जवान जवान बीवियां दी हैं, क्या जरूरत है इस बुढ़ी पोपली का तस्करा करने से। पैगंबर अकरम का चेहरा सुर्ख हो गया है लोगों से, और कहा क्या बख्ती हो, खदीजा ने मेरा उस वक्त साथ दिया जब लोग मुझे झुठला रहे थे। खदीजा का शरफ यह है कि खदीजा ने उस वक्त हमारी तस्दीक की जब नरगए आदा में मेरा कोई मुहाफिज नहीं था। मर्दों में था अगर मुहाफिज तो अली का बाप अबू तालिब, खवातीन में कोई था मुहाफिज तो खदीजा ताहरा, जो एक इमाम की सूरत में मैं खड़ा रहता था, मामून की सूरत में खदीजा और अली खड़े रहते थे, और अबू तालिब मुहाफिज थे इन नमाजियों के। देखें खदीजा ताहरा का किरदार। खदीजा ताहरा ने जिस जमाने में अपने आप को ताहिरा मनवाया है, ये इस्लाम का जमाना नहीं था, ये इस्लाम का दौर नहीं था। खदीजा ताहिरा ने जिस वक्त अपने आप को अपने किरदार का लोहा मनाया है, उस जमाने में झंडे वाली औरतें मारूफ थी। झंडे वाली औरतें, उनके घर की छत पर झंडे लगे रहते थे, परचम काहे के लिए लगे रहते थे, बदकिरदारी के लिए, बदकारी के लिए, जो लोग जना करना चाहते हैं, बदकारी करना चाहते हैं, वो इस घर में आ जाएं। ये फैशन था उस जमाने का, ये उस जमाने का फैशन था। बदकार लोग आते थे, उसमें हिंदा जिगर खारा माविया की मां अबू सुफियान की बीवी, उसमें सरगना थी इसकी, इस बदकारी का, उसके भी घर में झंडा लगा रहता था। ऐसे झंडे वाली औरतों के दरमियान, ऐसे बदकिरदार और बदतरीन माहौल में, इन निजासतों के दरमियान खदीजे ताहिरा ने अपनी तहारत का लोहा मनवाया। ये किरदार है खदीजे ताहिरा। दुनिया की हर औरत, हर जवान लड़की, हर जवान खातून, हर मर्द को दर्स से गैरत दिलाता है कि जमाने का बहाना मत बनाओ कि हम जिस एरिया में रहते हैं उसमें तो जरूरत है कि लड़की बगैर हिजाब के जाए, हम जिस एरिया में रहते हैं उस पॉश एरिया का तकाजा है कि को एजुकेशन में अपने बच्चे को पढ़ाए। नहीं, खदीजा ताहिरा बता रही हैं कि अगर औरत का हौसला साथ दे तो सब शादी ब्याह में बरहना जाएं, अपना चेहरा दिखाने के लिए कजाई मेकअप करें, लेकिन अगर खदीजा ताहिरा की मानने वाली खातून है तो बाहिजाब जाएंगे। बदतरीन माहौल से खदीजा ताहिरा ने ताहिरा का लगब हासिल करके दुनिया को दर्ज दिया है कि अगर इरादा कवी हो खातून का तो दुश्मनों के नरगे में, निजासत के नरगे में तहारत की जवानी का लोहा मनवा सकती है। तो बस इतना, जिसकी जवानी में इतना दमखम था कि अमल उसका था, खुदा ने उसे अपना अमल कहा। एक जवान का नाम अबू तालिब, अलम यजिद का यतीमन फआवा, हमने आपको यतीम पाया तो क्या पनाह नहीं दी। दूसरी जवान खातून का नाम खदीजा, वजदा का आइलन फआना, काम खदीजा का है, अमल खदीजा का है। आज मिल्लत मुस्लिमा अगर खदीजा ताहिरा की गैरत को अपना लेती, नमक खदीजा का जो खाया था उससे गैरत अगर हासिल कर ली होती, उम्मत मुस्लिमा ने तो कामयाब थी। ए मोहसिन सैयद अबरार खदीजा, मासूम नुमा है तेरा किरदार खदीजा, बेवारिसों की काफिला सालार खदीजा, देते हैं दुआएं तुझे नादार खदीजा, काबे में दिए तूने जलाए तो जले हैं टुकड़ों पर तेरे सारे मुसलमान बने। शब वफात है खदीजा, आखिरी लम्हात में वसीयत है, अल्लाह लुटा दिया अपना, अपना सब कुछ निचावर कर दिया जिस खातून ने, पत्ते खाने की नौबत आई, लेकिन कभी शिकवा नहीं किया। आखिरी वक्त में पैगंबर अकरम से कहती है, नबी अल्लाह अगर हमसे कोई कोताही हुई हो तो माफ कीजिएगा। हम आखिर जौजियत अदा ना कर सके, पैगंबर रोने लगे, खदीजा तुमने मेरा साथ दिया, बुरे वक्त में मेरा साथ दिया, जब लोग मुझे झुठलाते, जब जुमला कहे नबी अल्लाह खदीजा ने, आपकी जौजा ने फातिमा को बड़े जतन से पाला है, बड़ी मेहनतों से पाला है, मेरे बाद ये यतीम हो जाएगी, अगर
इससे कभी अजियत पहुंचे तो ये नबी अल्लाह कभी इसके सामने चीख के बात नहीं कीजिएगा, इससे अगर कभी तकलीफ पहुंचे तो इसके चेहरे पर नहीं मारिएगा। ए खदीजा ताहरा, उस वक्त आप कहाँ थी जब आपकी बेटी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा नीले चेहरे की वजह से अपना आधा चेहरा अली मुर्तजा से छुपाए रहती थी? और आखिरी वसीयत, कयामत की वसीयत, हम गुनाहगार कहाँ जाएं, हम खताकार कहाँ जाएं, हम जफाकार कहाँ जाएं? कहती हैं आप, वसीयत आपसे नहीं करूंगी, मेरी बेटी फातिमा को बुलाएं। ए बेटी, अपने बाबा से कहो कि मुझे कब्र की तकलीफ से बहुत डर लगता है, ऐसा करें तुम्हारे बाबा कि जिस कुर्ते में जब वही आती है तो वो जो कुर्ता पहने रहते हैं उस कुर्ते में मुझे कफन दे, ताकि मुझे कब्र की तकलीफ से निजात मिले। अल्लाह, जिसने अपना सब कुछ लुटा दिया उसको कब्र से इतना खौफ, हम जैसे गुनाहगार क्या करेंगे, कब्र की तारीकी का क्या करेंगे, वहशत कब्र का क्या करेंगे? लेकिन आवाज़ कुदरत आई, ए मोहम्मद, खदीजा को एक कफन नहीं मिलेगा, वाहिद खातून है मासूमीन के अलावा, चार मासूमीन का कफन आया जन्नत से इमाम हुसैन के अलावा, और एक खदीजा ताहिरा का कफन आया, फकत तुम्हारे कुर्ते में नहीं बल्कि खुदा की तरफ से भी फातिमा की माँ को कफन दिया जाएगा। मैंने एक जुमला कहा, चार मासूम के लिए आया, एक मासूम के लिए कफन नहीं आया, क्यों नहीं आया? वो जिसके लिए कफन नहीं आया उसका नाम हुसैन है, क्यों नहीं आया? इसलिए कि हुसैन वो है जो बिला कफन दुनिया से दफन कर दिया गया, क्यों? इसलिए कि हुसैन इब्ने अली का कफन करबला की रेत करार पाए, कुछ भी नहीं था, जिस्म पर एक पैराहन था, उसको भी दुश्मन ने उसको भी गारत करके उसे भी दुश्मन लेके चला गया। जहरा का लाल बेकफन दुनिया से कब्र में गया, इसलिए कोई कफन नहीं। ए खदीजा ताहरा, आपका कफन आया जन्नत से, लेकिन करबला में आइए, आपके हुसैन को कफन नहीं मिला। हुसैन इब्ने अली बगैर कफन की दुनिया से गुजर गए, बगैर कफन की दुनिया से गुजर के उन्हें दफन कर दिया गया, वसील खून आलूद लिबास में कल कयामत में वारिद होंगे, और जहराए मर्जिया फरियाद करेंगी कि मेरे लाल का कसूर क्या था। لعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.